भारत म्यांमार सीमा का सुरक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्व है और असम राइफल्स द्वारा इस पर पूरा ध्यान दिया जा रहा है। सेना और असम राइफल्स राज्य सरकारों के साथ संयुक्त रूप से देश की एक्ट ईस्ट पॉलिसी को आकार दे रहे हैं। मौजूदा चुनौतियों और भावी खतरों का सामना करने और युद्ध क्षमता बढ़ाने के उद्देश्य से आधुनिकीकरण की दिशा में सेना लगातार ठोस कदम उठा रही है। इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के तहत इन प्रयासों में एक नई तेज़ी